तो दोस्तों हैल्थ समाधान में तुहाडा बहुत बहुत स्वागत है। अज का जो नुस्खा मैं तुहानू दसूंगा उसका इस्तेमाल करना तुसीं आपदी पुरानी तो पुरानी खांसी जुकाम नज़ले तो छुटकारा पा लवोगे। तो दोस्तों तुसीं आपदी पुरानी तो पुरानी खांसी तो छुटकारा पाना चाहुंदे हो तो इस वीडियो नू शुरू तो लैके अंत तक जरूर वेखना अते ध्यान नाल सुनना। जो जो चीज़ां जिवें जिवें मैं तुहानू दसदा हां उस तरीके नाल तुसीं यूज़ करना तो तुहाडी खांसी कुछ ही दिनों के विच जड़ों खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों अज का नुस्खा शुरू करने तो पहला जे तुसीं साडे चैनल को सबसक्राइब नहीं किया है तो सबसक्राइब कर लवो ते बेल आइकन उत्ते भी क्लिक करो जिस नाल तुसीं साडे खास वीडियो सब तो पहला देख सको। तो दोस्तों अज के बदलते मौसम के विच सब तो पहला अटैक साडे शरीर उत्ते खांसी के रूप में सामने आता है। सुक्की खांसी जिथे गले का दर्द बन जाती है अते कफ वाली खांसी यानी बलगम वाली खांसी साड़ियां सांस दी परेशानियां का कारण बनती है। तुसीं खांसी नूं ठीक करने काफ़ी एंटीबायोटिक यूज़ किए होंगे ते कफ सिरप भी यूज़ किए होंगे पर तुहानूं छेती आराम नहीं मिलता। तो दोस्तों अज मैं तुहानूं इत्थे बिल्कुल नैचुरल नुस्खा दस्सण जा रहा हाँ। वो बिल्कुल ही आयुर्वैदिक है तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है अते यह बहुत ही सस्ता है अते तुहाडे घर दे विच ही अवेलेबल है। तो दोस्तों शुरू करते हैं अज के नुस्खे नूं। दोस्तों अज के नुस्खे नूं तैयार करने जो चीज़ आपां नूं सब तो पहला चाहिदी है वो है अदरक। तुसीं अदरक का जूस लेना है। बाजार दे विचों तुसीं आसानी नाल अदरक खरीद सकते हो ते घर दे विच लिया के इसका तुसीं जूस भी कढ़ सकते हो। तो दोस्तों दूजी जो चीज़ आपां नूं चाहिदी है वो है शहद। शहद के बारे तो तुसीं सारे ने सुनिया होगा कि यह अपने शरीर लिए कितना फायदेमंद होता है। तो दोस्तों तुसीं शहद लेना है। जे तुहानूं नैचुरल शहद मिल सकता हो तो तुसीं उसनूं यूज़ करो। वो तुहाडी खांसी नूं दूर करने लई बहुत ही लाभकारी होवेगा। अते मैं इत्थे यूज़ कर रहा हाँ पतंजलि दा। आ देखो दोस्तों मैं तुहानूं दिखा रहा हाँ। तो दोस्तों हुण तुसीं करना की है, सब तो पहला अदरक का तुसीं जूस कढ़ लेना है। आ देखो दोस्तों मैं जूस पहला ही कढ़ लिया सी। आ देखो मैं तुहानूं दिखा रहा हाँ। तो दोस्तों तुसीं अदरक का रस अते शहद नूं समान मात्रा विच लेना है, यानी कि तुसीं एक एक चम्मच अदरक का अते शहद का लेना है। आ देखो दोस्तों जिवें मैं तुहानूं दिखा रहा हाँ मैं ले लिया है एक चम्मच अदरक का। आ देखो दोस्तों अते इस तो बाद मैं हुण लऊंगा एक चम्मच शहद का। आ देखो दोस्तों एक चम्मच मैं शहद का ले लिया है अते हुण दोस्तों तुसीं इसनूं चंगी तरह नाल मिक्स कर लेना है। आ देखो दोस्तों मैं जिवें तुहानूं दिखा रहा इस तरीके नाल तुसीं मिक्स कर लेना है इसनूं। अते दोस्तों हुण मैं तुहानूं दसदा वां तुसीं इसनूं किवें किवें अते कदों कदों यूज़ करना है। तो दोस्तों जदों तुसीं इसनूं चंगी तरह नाल मिक्स कर लिया तो उस तो बाद तुसीं इहनूं कोसा या गर्म करना है। तुसीं ज़्यादा गर्म नहीं करना है, कोसा या गर्म करना है अते दिन विच 3 तो 4 बार इसका इस्तेमाल करना है। इस नाल तुहाडी बलगम वाली खांसी ठीक हो जाएगी। अते यह जो मिश्रण तुसीं तैयार किया है ये तुसीं बच्चों को भी दे सकते हो। तो बच्चों की तुसीं मात्रा देनी है इस तो तुसीं अद्धा यानी अद्धा चम्मच शहद का ते अद्धा चम्मच अदरक का ये तुसीं दिन दे विच 3 तो 4 बारी तुसीं बच्चों को भी दे सकते हो। अते दोस्तों 2 तो 3 दिन तक तुसीं इसका यूज़ करते हो, इसका इस्तेमाल करते हो तो तुहानूं बलगम वाली खांसी तो छुटकारा मिल जाएगा अते साथ ही साथ तुहाडा नज़ला जुकाम भी ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों तुसीं इस गल का ध्यान रखना है कि शहद नूं ज़्यादा गर्म तुसीं नहीं करना है। तो दोस्तों खांसी दे विच तुसीं इसका जरूर यूज़ करो। यह बहुत ही नैचुरल नुस्खा है तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। 2 तो 3 दिन तुसीं इसका रेगुलर यूज़ करते हो तो तुहानूं निश्चित रूप में तुहानूं आपकी खांसी तो आराम मिलेगा। यह नुस्खा जिन्हां लोगों ने भी यूज़ किया है उन्होंने बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिले हैं। तो दोस्तों ये तो सीगा अज का नुस्खा। जो तुहानूं नुस्खा वधिया लग्या हो तो प्लीज़ साडे वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर करो और साडे चैनल नूं हैल्थ समाधान नूं सबसक्राइब भी जरूर करो। और जेकर तुहाडे कोल कोई सुझाव है तो सानूं कमेंट दे विच जरूर दसो। इस वीडियो को देखने लिए तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद।